तो हे गाइस, वेलकम बैक अवर न्यू व्लॉग। तो आज का व्लॉग बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है क्योंकि आज है अभिषेक भाई का बर्थडे। तो आज हम जा रहे हैं उनके लिए अभी थोड़ा बहुत शॉपिंग करने। तो अभी मैं घर से रोड में आ चुका हूँ। सचिन लोगों का कॉल आया था कि रेडी हो जा, तो मुझे रेडी हो गए आधा घंटा हो गया, बट वो लोग अभी तक नहीं आए हैं, पता नहीं कहाँ चले गए। तो मैं उनका वेट कर रहा हूँ रोड में। सो गाइस अभी देख सकते हैं आप लोग यहाँ कितना पानी भरा है। इनके तो पूरे धाने गिर गए, नुकसान हो गया बहुत ज़्यादा। बट सचिन लोग पता नहीं कब आएंगे। अब मुझे यहाँ खड़े खड़े 45 मिनट भी हो चुके हैं और बारिश से मैं पूरा भीग चुका हूँ। ये पता नहीं कब आएंगे। छाता है मेरे पास, बट इनने प्लान बनाया कि रास्ते में भीगते हुए जाएंगे, तो हम उनका वेट कर रहे हैं। अब आएंगे तो फिर आपको दिखाएंगे आगे क्या होता है। इंतज़ार तो है इनका कब आएंगे करके। तब तक आप लोग व्यू देखिए। One hour later. सो गाइस फाइनली ये 50 मिनट बाद जाके आ गए हैं और दो के तो एक साथ आ रहे हैं। A few moments later. तो गाइस फाइनली सचिन और राजू आ गए हैं। यह है राजू भाई हमारे पीछे, यह है सचिन। कहाँ जा रहे हैं हम? कारोट जा रहे हैं हम। कारोट देख लेते हैं। सरप्राइज प्लान किया हमने। तो अभी सबसे बड़ा सिचुएशन यह है, हमको को नहीं पता है कि हमने उसके लिए सरप्राइज प्लान किया है। पता चल गया हल्का हल्का पता चल, मतलब कंफर्म नहीं हुआ है उसे। बस हमने उससे ये बोला कि कारोट हमें थोड़ा सा कुछ काम है छोटा मोटा है, इसलिए हम उसको नहीं ले जा रहे अपने साथ। वो बोल रहा था कि मैं भी आ रहा। हमने कहा कि एक गाड़ी है और 3 लोग ऑलरेडी है गाड़ी में, तो हमने कहा चाहते को नहीं बिठाते हैं। गाइस बहुत ठंडा हो रहा है, बहुत ठंडा हो रहा है मेरे को। लेकिन ये बारिश में लेके आ गया। मैं तो बिस्तर में सोया था, पपड़ी ले लेते, इसका फोन है इसमें उठा के रखो। तो अब आप लोग दिखाते हैं आपको कि आगे कैसा होता है। 15 minutes later. तो गाइस राजू भाई बिजी है समवन स्पेशल के साथ। क्यों बटा अरे तुम वीडियो बना रहा है। तो भाई इतना गोरे कैसे लग रहा है मैं? अरे फिल्टर है यार। अरे गजब बेइज्जती है। तो गाइस अब हम लोग पहुंच चुके हैं कारोट की सरजमीन में। हमने पैर रख दिया। एटीएम में रोक लेते हैं आप। 15 minutes later. तो गाइस निकलेंगे एटीएम में पैसे हैं या नहीं चेक करते हैं। OTP सॉरी। तो सचिन भाई निकालना है ऐसा। ओ भाई ऐसा ही एटीएम, 2 एटीएम है भाई के पास और पैसा दोनों में अरबों रुपए है, खरबों रुपए है। इनकम टैक्स का छापा पड़ सकता है यहाँ। तो आप लोग देख सकते हैं कितने पैसे निकाल लेते हैं हम। 3500 रुपये। क्यों? सिर्फ बर्थडे के लिए। एक बर्थडे के लिए हम 3500 रुपये उड़ा देंगे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। पैसा हमारे पास बहुत है। पैसा ही पैसा होगा। बिकॉज पता नहीं क्यों हमने कल किडनी बेची है सचिन की। सो पैसे दिखाओ कितना है ये। 1 2 3 4 5 6 अगर कम भी आ गए तो एक क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन था मेरा। कम भी आ जाता तो क्या उखाड़ लेता तू इनका? कुछ भी। ये सब क्या देखना पड़ रहा है। तो गाइस अब आप ये वीडियो देख के बता सकते हैं कि सबसे ज़्यादा पैसा किसका है। किसके पास है? घर वालों को देना। अमीर लोग। तो गाइस अभी हमने निकाल दिए हैं पैसे। अब हम कहाँ जा रहे हैं?
बता रहे पैसे उड़ाने, केक लेने, पैसे उड़ाने। अभी हमने 3500 रुपये निकाले हैं, तो अब हम कितने उड़ाएंगे उसमें से? ज़्यादा नहीं उड़ाएंगे, मैक्सिमम कम ही उड़ाएंगे, 3000 रुपये। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। तो 2 केक पसंद कर दिए हमने। नाम क्या लिखा है? अभी नाम लिखाएंगे, चलो नाम क्या लिखा है? हाँ लिखाएंगे अभी, यूनिक से नाम लिखेंगे। जैसे चल के लिखा नाम अबू डबू। है, अबू डबू। मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। चल लिखा राजू नाम अबू डबू। डब्बू अबू। डब्बू अबू। Few moments later. सो गाइस हम लोगों ने केक परचेज कर लिया है राजू भाई। सो गाइस हम लोगों ने सामान ले लिया है, केक भी खरीद लिया है। केक बैठा हमें कितने का रुपये का? 500 रुपये का। 500 रुपये का केक बैठा हमें, हमने क्योंकि हमने बिना अंडे वाला लिया और थोड़ा VIP केक लिया, तो ये सब क्या देखना पड़ रहा है। सो गाइस हम सबका हो गया मूड खराब, बिकॉज ना ही सचिन के पापा कॉल उठा रहे हैं, ना ही सचिन की भाभी कॉल उठा रही है, और अब्बू भाई का तो नंबर ही स्विच ऑफ आ रहा है। हेलो पापा, अबू कहाँ है? अबू को दो दो। आ रहा हूँ, अबू को दो दो। चलो ठीक है। तो गाइस सचिन के पापा भी घर पे नहीं है, मेरे को डांट दिया और स्कूल का डांट दिया। हाँ भाई कैसी लगी आगे स्वाद। One hour later. A few moments later. सो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पे, बट अभिषेक का है कुट्टी काट रहे हैं, पहले यार नहीं आ रहा हूँ कह रहा है वो। अब सचिन गया है, अभी देखते हैं क्या होता है। सचिन लेने गया मस्का लगा के, अब देखते हैं आता है नहीं आता है। ऑलरेडी तो हम पूरे अच्छे से हुए हैं कि आने दो एक बार करके, अब देखते हैं। सारा मूड ही खराब हो गया है, इतनी खुशी थी हमें कि हम लोग सेलिब्रेट करेंगे, बट आया नहीं वो, पता नहीं क्या हो गया। और पारस को कॉल करी, पारस का नंबर ऑफ आ रहा है। 1-2 को और ही कॉल करी, उनका भी नंबर ऑफ आ रहा है, और सभी ऑफ हुए हैं। मौसम इतना अच्छा सभी सो गए हैं। तो हम आपसे मिलते हैं जैसे सचिन और अभिषेक आएंगे, तो फिर उसके बाद ब्लॉग कंटिन्यू करेंगे। तब तक आप बारिश आने लग गया यार, बारिश आने लग गया। हमारे पास एक छत है, 2 केक है और 2 जने हैं, मोबाइल है, 2 मोबाइल हैं। अब हम इतने एक छोटी सी छत में इतने जने कैसे रखेंगे? एक तो यहाँ घर भी किसी के नहीं है। ये हमारी है, ये हमारी सुनसान सी रोड है, यहाँ नहीं बताएंगे किसी को। समझ रहे हो आप। 1 hour later. गाइस हमें यहाँ वेट करते करते आधा 1 घंटा हो गया, बट सचिन लोगों का अभी कोई ना ही कॉल ना ही मैसेज, कुछ भी नहीं आया है। कैसा लग रहा है? अब तो गुस्सा आ रहा है, अब तो बारिश भी आने लगी। आप देख सकते हैं बारिश भी आने लगी। जैसे खाना खा रहे थे, फोन आया इसका, चलो अब इंतजार करते हैं हम उसका, अब आएगा तो फिर आपको भी दिखाएंगे। वैसे 1 घंटा तो हो ही गया। Few moments later. सो गाइस फाइनली ये लोग 1 घंटे बाद आ गए हैं, और ये सर पे मैंने पन्नी इसलिए डाली है क्योंकि यहाँ बारिश हो रही है, सर में पानी गिर रहा है, तो कहीं बुखार ना आ जाएगा। हमने जुगाड़ करा, सस्ता जुगाड़, पहाड़ियों का जुगाड़ है। तो मैंने पन्नी इसलिए डाली है ताकि मुझे बारिश से भीगने में कोई दिक्कत ना हो। ओए यहाँ देख, हैप्पी बर्थडे। थैंक यू। कहाँ था तू? मैं सोया पड़ा था। गाइस पैसे देख रहे हो, पैसे अब्बू भाई को देने पैसे देख, ये मुंह दिखाई लेंगे हम, देंगे इनको। बेटा अभी तूफान की मुंह दिखाई हो गई थी यहाँ। सो यार ये बाल आगे से आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, तो ये बाल भी कटाने यार हमने। तो इन लोगों ने पूरा 1 घंटा लगाया हमें ये सुनसान सी रोड में, इधर भी गन्ने का खेत, इधर कचार, ऐसी रोड में इन्हें हमें खड़ा रखवाया। ये दुख का खत्म नहीं होता बे। टोपी सीधी नहीं होती है। हाँ, तो इन्हें हमें रोड में खड़ा करवाया। तो अब हम आपसे मिलेंगे। अभी सचिन लोग एक चीज़ लाना भूल गए थे, हम लोग माचिस लानी भूल गए थे, कैंडल्स डालने थे, ठीक है। तो सचिन लोग कैंडल डालने माचिस लेने गए हैं। तो तब तक अब वो लोग आते हैं, तब तक हम थोड़ा बहुत इनके साथ मस्ती करते हैं, उनसे बातें करते हैं। तो आप भी देखिए। 5 minutes later. तो गाइस बर्थडे गया, पूरी तैयारी हो गई है। अबू भाई बैठ चुके हैं। बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर अभिषेक,
हैप्पी बर्थडे टू यू। प्यार से, हाँ प्यार से, कोई जबरदस्ती नहीं होगी। पहले तू खाएगा, पहले सबको खिलाओ, खिलाओ आराम से खिलाओ, आराम से खिलाओ। बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू। सो ये तो अभी स्टार्टिंग है अभी तो। अभी रुको, ऐसे नहीं, अभी नलाओ नहीं, साबुन भी तो लगा, साबुन लगाते, पानी भी तो डालो थोड़ा। अरे ज्यादा मत डालना पानी। बनाना हैप्पी बर्थडे फ्रेंड्स क्या है? साबुन लगा दिया ना, अब निर्मा वो भी डालो। ये सब लास्ट वाला सस्पेंस बचा है कि स्पेशल गिफ्ट लाए थे तेरे लिए बहुत दूर से। चलो लौटो, ताकत लगाओ, उठाओ, अरे उठाओ, ले चलो, फेंक दो, ये हैप्पी बर्थडे। मजा आ गया सर, कैसा लगा? फीडबैक दे दो आप। साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे। इस लास्ट बार एक बार और ही हो रहा है। अच्छा अब अच्छे से फेंकना। तार की तार पैर पकड़ो, जा उठाओ। अब बिल्कुल पानी में आने चाहिए। यही फेंको, यहाँ फेंको, यहाँ। अरे इधर। minutes later. तो ये है अबू भाई पीछे से। अबू भाई कैसा लगा बर्थडे गिफ्ट? बहुत अच्छा था बेटा। बहुत अच्छा था। तुम्हारा भी है? हमारे भी आएगा, अभी वो तो बहुत दूर है फिलहाल। अभी तुम्हें कैसा लगा? ठंडा हो रहा है क्या? हाँ भाई, पानी में बहुत जाएगा। सो गाइस, अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना और भाई आज बर्थडे में कुछ तो बोल दो।